अस्सलामुअलैकुम किसान भाइयों। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चावल की फसल को बीमारियों से बचाने के सबसे बेहतरीन और आजमूदा फार्मूले के बारे में। आज हम अपने खेत में कॉपर ऑक्सीक्लोराइड और कसुगामाइसिन का मिक्सचर का स्प्रे कर रहे हैं। अगर आपकी धान की फसल पर पत्तों के झड़ने और फंगल अटैक का खतरा है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। चावल की फसल में इस मौसम में दो तरह के हमले सबसे ज़्यादा होते हैं: बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, पत्तों का खुश्क होना, और फफूंदी की बीमारियां। जब ये बीमारियां आती हैं तो पौधा खुराक बनाना बंद कर देता है। इस मसले के हल के लिए हम दो ज़ोरदार अद्वियात का कम्बिनेशन इस्तेमाल कर रहे हैं। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड ये एक बेहतरीन ब्रॉड स्पेक्ट्रम फंजीसाइड है जो हर किस्म की फफूंदी को आगे बढ़ने से रोकती है और पौधे को प्रोटेक्टिव लेयर देती है। कसुगामाइसिन ये एक नए दौर का बेहतरीन बैक्टीरिसाइड और सिस्टीमिक फंजीसाइड है जो पौधे के अंदर दाखिल होकर बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करता है। जब आप इन दोनों को मिलाकर स्प्रे करते हैं तो आपकी फसल को फंगल और बैक्टीरियल दोनों किस्म के हमलों से 100% परफेक्शन और प्रोटेक्शन मिलती है। किसान भाइयों, वक्त पर किया गया स्प्रे आपकी फसल को नुकसान से बचा सकता है और आपकी पैदावार को बढ़ा सकता है। अगर आपको ये मालूमाती वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका कोई सवाल हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।